क्या ये पॉसिबल होगा? क्योंकि ये है स्नोबॉल और ये है मून नाइट, जिसको अपना नाम इस ब्लू फिन्स की वजह से मिला। और हम बनाने जा रहे हैं इनका ब्रीडिंग टैंक। लेकिन ये बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि स्नोबॉल एक शॉर्ट फिन मॉली है, वहीं पे मून नाइट है एक हाई फिन मॉली। पर इतना डिफरेंस के बाद भी दोनों सेम स्पीशीज के हैं, इसलिए हमें ये ट्राई करना ही था। जल्दी से टैंक सेटअप करने के लिए पुराने टैंक का पानी और कुछ प्लांट्स, ताकि टैंक नेचुरल रहे। और कुछ टाइम एक्लिमेट करके इन्हें रिलीज करने पर ये साथ साथ घूम रहे थे, जो कि बहुत अच्छा साइन है। सोचिए इनके बेबीज कैसे होंगे। टॉप पे कवर डाल के अभी के लिए इनको थोड़ा टाइम देते हैं और अपडेट के लिए सब्सक्राइब कर लेते हैं।